हेलो मिस्टर जोसेफ, प्लीज पिक अप द कॉल। जोसेफ जी, कोई आपको तहे दिल से याद किया है। देख लीजिए, शायद सोफिया का कॉल आया होगा। मिस्टर जोसेफ, प्लीज जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपको तहे दिल से याद किए हैं जी। आप किस काम में व्यस्त हैं जोसेफ जी? जल्दी से फ़ोन उठाइए और बात कर लीजिए। कोई आपका बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं आपसे बात करने के लिए। तो मिस्टर जोसेफ जी, प्लीज़ जल्दी से फ़ोन उठाइए। हेलो जी, प्लीज़ रिसीव द कॉल।